हे एवरीवन, वेलकम बैक। मैं सुषमा जैन। आज की वीडियो में हम त्रिकटु चूर्ण के फायदों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आजकल सर्दियों का मौसम चल रहा है। कुछ लोगों को सर्दियों में बार बार जुकाम होना, खांसी होना, जी मिचलाना, भूखने लगना और पाचन से संबंधित समस्याएं होती रहती हैं। आयुर्वेद में ऐसे बहुत से उपाय हैं जिनका प्रयोग करने से आप इन सभी समस्याओं को आसानी से ठीक कर सकते हैं। आइए जानते हैं ऐसे ही अचूक उपाय के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब हम इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। यह एक आयुर्वेदिक चूर्ण है। इस चूर्ण का नाम त्रिकटु है और यह बहुत आसानी से घर पर बन जाता है। आप इसे घर पर बना सकते हैं। सौंठ, काली मिर्च, पीपली, आप ये तीनों चीजें बराबर मात्रा में लेकर पीसकर चूर्ण बनाकर एक एयर टाइट डिब्बे में भरकर रख लें। ये तीनों चीजें बराबर मात्रा में होनी चाहिए। मान लो आपने 50 ग्राम सौंठ ली है तो 50 ग्राम काली मिर्च और 50 ग्राम ही पीपली। इसमें पीपली पीपल वाली नहीं डालते। जो पीपली गरम मसाले में डालते हैं ये वो वाली पीपली होती है और इसकी सही मात्रा में इस्तेमाल करने से कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। यह त्रिकटु चूर्ण गर्म तासीर का होता है। जिन लोगों को पेट में दर्द बना हुआ है, जैसे गैस ज्यादा बनती है, खाना नहीं पचता है, जी मिचलाता है, ऐसे में आप 1/4 चम्मच त्रिकटु चूर्ण 1 कप पानी में डालकर हल्की गैस पर उबलने के लिए रख दें। जब पानी उबलकर आधा रह जाए तो गैस बंद कर दें। जब पानी हल्का गर्म हो तब उसमें आधा नींबू निचोड़ दें और अपने स्वाद के अनुसार उसमें नमक डालकर पी लें। ऐसा करने से पेट के सभी रोग सुबह शाम इस्तेमाल करने से दूर हो जाते हैं। अगर आपको साइनस की समस्या है या एलर्जी की शिकायत है या नज़ला जुकाम, गले की खराश है, गला बैठ गया है जिसे स्वर भंग कहते हैं, आवाज बिल्कुल भी नहीं निकलती, या सूखी खांसी की शिकायत है या बलगमी खांसी की शिकायत है, तो 1/4 चम्मच त्रिकटु चूर्ण को 1 कप पानी में मिलाकर हल्की गैस पर पकने के लिए रख दे। जब पानी उबल कर आधा रह जाए तो गैस बंद कर दें। फिर स्वाद के अनुसार मिश्री या गुड़ मिलाकर सुबह शाम इसका इस्तेमाल करें तो आपकी कफ से संबंधित सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। यदि आपको सिर दर्द की समस्या है तो आप सिर दर्द से परेशान रहते हैं तो आप त्रिकटु का चूर्ण 1/4 चम्मच गुड़ के साथ मिलाकर सुबह शाम इस्तेमाल करने से आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। दांत में दर्द है या मसूड़ों की बीमारी, पायरिया की समस्या तंग कर रही है तो आप 1/4 चम्मच पाउडर को 1 कप पानी में डालकर हल्की गैस पर उबलने के लिए रख दे। जब पानी आधा रह जाए तो गैस बंद कर दे और छानकर उस पानी से कुल्ला करें। आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। या इसके पाउडर को लेकर दांतों पर अच्छी तरह से मसाज करें, फिर गुनगुने पानी से कुल्ला कर ले। मंजन के रूप में भी इस्तेमाल करने से आपके दांतों की समस्या बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ध्यान रखें, हंसते मुस्कुराते रहें।